पूरा वीडियो विशेषज्ञों की निगरानी में बनाया गया है। इस वीडियो में सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है। आप कृपया इसे घर पर दोहराने का प्रयास ना करें। धन्यवाद। तो दोस्तों आज हम करेंगे खांसी की दवाई को गर्म करके देखेंगे कि इसका रिएक्शन कैसा होता है और इसका जो कलर है जो चेंज होता है या नहीं होता है, और फिर बाद में हम दिखाएंगे कि इसका जो कलर है वो चेंज होता है या नहीं होता है। ये फिर देखेंगे ये गाड़ी होती है या नहीं होती है। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस यार इस प्रकार की हमने खांसी की दवाई ली है और इसको हम उबाल कर देखने वाले हैं क्या खांसी का रंग चेंज होगा दवाई का। और अब देखने वाले हैं इस वीडियो में, आप एंड तक बने रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब इस वीडियो की प्रक्रिया को शुरू करते हैं। यार ये खांसी की दवाई है और अब हम इसको ढक्कन खोल कर इसके अंदर डालने वाले हैं। तो गाइस इसका रंग होता है, देख लो आप, इस प्रकार रेड कलर का दिखाई देता है। और अब इसके भगोले के अंदर डालने वाले हैं तो क्या रिएक्शन होगा और कैसी दिखाई देगी, तो गाइस इस वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये धीरे धीरे इसकी मात्रा जो कम होती जा रही है और इसका जो कलर है वो भी जो गुलाबी कलर का अब पूरा रेड होने लग गया है दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार ये उबल रहा है। तो दोस्तों हमने जो ये बोतल थी पूरी भरी हुई थी, लेकिन ये जो इसका पानी है अंदर चूस गया है पूरा। और अब कितनी बची है वो देखो आप। तो दोस्तों हमारे पास थोड़ी सी बहुत ही कम मात्रा में हमको खांसी की दवाई देखने को मिली है। और देखिए दोस्तों इसके अंदर जो कलर है वो कलर भी इसका चेंज हो गए हैं। पहले था जो पिंक कलर का था, अब पूरा रेड हो चुका है दोस्तों। तो गाइस इसके अंदर कुछ ब्लास्ट वगैरह हुआ नहीं है, लेकिन आप इस घर पर भी ट्राई ना करें। बच्चे इस वीडियो से दूर ही रहे क्योंकि ऐसे घर पर ऐसा प्रयोग ना करें। तो गाइस ये खांसी की दवाई को हम थोड़ा टेस्ट करके बताएंगे क्या वो पहले का स्वाद रहेगा या नहीं रहेगा। थोड़ा सा चेक करते हैं। गाइस ये बहुत ही खराब हो गया है, मूड हो गया। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है गया। और गाइस ये खांसी की दवाई पहले जैसी नहीं रही है, अब एकदम बेकार जैसी हो गई है। आप इस वीडियो में बने रहिए। तो गाइस आपने देखा कि खांसी की दवाई कैसी होती है और बहुत ही गर्म करने के बाद कड़वी हो जाती है और वो एकदम बेकार सा टेस्ट हो जाता है। और आप ऐसा घर पर ट्राई ना करें। तो दोस्तों अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।